إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. دنیا میں بسنے والا ہر انسان یہ خواہش رکھتا ہے کہ وہ جس میدان میں بھی ہے اسے اس میں کامیابی ملے. یہ تمنا اور خواہش کوئی بری نہیں ہے, بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ یہ فطری ہے تو غلط نہیں ہوگا. ہر انسان چاہتا ہے کہ وہ کامیاب ہو, اور کامیابی کے حصول کے لیے, کامیابی حاصل کرنے کے لیے وہ جد و جہد کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, محنت کرتا ہے, اور اپنے ٹارگیٹ کو, اپنی منزل کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. ہم یہ بات جانتے ہیں کہ دنیا یہ باقی رہنے والی نہیں ہے, یہ فنا ہونے والی ہے, ایک نہ ایک دن یہ ختم ہو جائے گی. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ہماری دنیا کی زندگی عارضی ہے, ہمیشگی کے لیے نہیں ہے. ہمیں ہمیشہ دنیا میں نہیں رہنا ہے. ہر انسان اپنے وقت کو پورا کر کے اس دنیا سے چلا جاتا ہے. تو دنیا کی کامیابی بھی عارضی ہے, جس طرح دنیا کی زندگی عارضی ہے اسی طرح دنیا میں ملنے والی کامیابیاں بھی عارضی ہیں, ان میں ہمیشگی نہیں ہے. ایک انسان ترقی کی منازل طے کرتا ہے, کامیابیوں پر کامیابیاں حاصل کرتا ہے, اور جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے, جب اس کا وقت آ پہنچتا ہے, تو جو کچھ اس نے حاصل کیا ہے, چاہے وہ جائیدادوں کی صورت میں ہو, دولت کی صورت میں ہو, منصب اور عہدوں کی صورت میں ہو, جس طرح کی بھی کامیابی اس نے حاصل کی ہے, اسے دنیا میں چھوڑ کر جاتا ہے, ساتھ کوئی نہیں لے جاتا. ہم مسلمانوں کو یہ بتایا گیا ہے, ہمارے دین کی یہ تعلیم ہے
कि तुम्हारे लिए दो जिंदगियां हैं, एक तो दुनिया की जिंदगी है और एक आखिरत की जिंदगी है। दुनिया की जिंदगी आरजी है और आखिरत की जिंदगी हमेशा रहने वाली जिंदगी है। इंसान दुनिया की जिंदगी से रुखसत होकर आखिरत की जिंदगी की तरफ चला जाता है, इसी को इंतकाल बोलते हैं। एक जगह से दूसरी जगह चला जाना, मुंतकिल होना, इंतकाल होना यही है कि आदमी एक जगह से दूसरी जगह चला गया। तो जिंदगी जो दुनिया में है वो आरजी है, दूसरी जो हमारी जिंदगी है वो हमेशा की जिंदगी है। कामयाबी आखिरत की जिंदगी के लिए भी चाहिए, आखिरत की जिंदगी कैसे कामयाब होगी, वहां कामयाबी कैसे मिलेगी, उसकी तैयारी हमें दुनिया की जिंदगी में करनी है। दुनिया में जो हमारे पास आरजी जिंदगी है कुछ सालों के लिए, कुछ वर्षों के लिए, इन्हीं चंद वर्षों में हमें आखिरत की जिंदगी के लिए तैयारी करनी। अल्लाह ताला ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, اور تم میں سے ہر ایک کا پورا پورا بدلہ قیامت کے دن دیا جائے گا, پس جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا, आग से बचा लिया गया, वह उदखिल जन्नत फकत फाज, और वो जन्नत में दाखिल किया गया तो फकत फाज, यकीनन वो कामयाब है। मालूम क्या हुआ कि जहन्नम से बचना और जन्नत का दाखिला ये आखरत में कामयाबी की जिंदगी है। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और ये बात तुम अच्छी तरह समझ लो कि दुनिया की जिंदगी ये तो एक धोखा है, धोखे का सामान है। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कुरान मजीद में इस मज़मून की कई आयात हैं जिनमें दुनिया की हकीकत को बयान कर दिया गया है। लेकिन हमारी सूरत हाल ये है कि हम दुनिया में इस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि जैसे हम में से हर एक ने ये मान लिया है कि हमें यहाँ से जाना ही नहीं है, हमेशा यहीं रहना है, हालांकि ये हकीकत के खिलाफ है। रात दिन हम ये देखते हैं कि दुनिया से लोग रुखसत हो रहे हैं, दुनिया में लोग आ रहे हैं, 24 घंटे ये सिलसिला जारी और सारी है। तो मेरे भाइयों, ये दुनिया की जिंदगी ये हमेशा की जिंदगी नहीं है, आरजी जिंदगी है। हमें इस थोड़े से वक्त को जो मोहलत हमें मिली है जिंदगी की सूरत में, इसका सही इस्तेमाल करके हमेशा की जिंदगी में कामयाबी हासिल करें, असल ये है। तो आखिरत की जिंदगी अगर कामयाब होती है तो दुनिया की जिंदगी को भी कामयाबी समझना चाहिए।
हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दुनिया में मिलने वाली कामयाबी को ही हकीकी कामयाबी समझते हैं। किसी को कोई बड़ा मनसब मिल गया तो वो समझता है कि मुझे कामयाबी मिल गई। किसी को मालदारी नसीब हो गई तो वो समझता है कि दौलतमंदी मेरी कामयाबी है। किसी आदमी को बड़ा कारोबार हो गया तो वो समझता है कि ये मेरी कामयाबी है, मैंने बड़ी कामयाब जिंदगी गुजारी है और बहुत कामयाब जिंदगी से गुजर रहा हूं, मेरे पास तो सब कुछ है, किसी चीज की कमी नहीं है, हर तरह की आसाइश है, गाड़ियां हैं, मुलाजिम हैं, कोठी बंगला है, बड़ा कारोबार है, चार लोग मुझको सलाम भी करते हैं, बड़ी इज्जत की नजर से देखते हैं, कुछ लोग मेरा दबदबा भी मानते हैं, कुछ लोग इसी में खुश हैं। और आखिरत की तरफ से वो भूले हुए हैं, आखिरत को भुलाया हुआ है। मेरे भाइयों, ये कामयाबी नहीं है, यही है धोखा। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया ये तो एक धोखे का सामान है, बस इसी पर इक्तफा कर लिया, इसी को काफी समझ लिया, ये नाकामी है, कामयाबी नहीं है। तो आखिरत की कामयाबी के बगैर दुनिया की कामयाबी कोई हैसियत नहीं रखती है। अगर आखिरत में नाकामी हो गई तो फिर कोई पुरसाने हाल नहीं होगा, और इंसान हकीकत में नाकाम हो जाएगा। इसलिए हमें आखिरत की तैयारी करनी चाहिए कि वहां हमें कामयाबी मिले, वो है हकीकत में कामयाब जिंदगी। हकीकी कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर कामयाब लोगों का जिक्र किया है, उनके कुछ औसाफ बयान किए हैं, उनके तौर तरीके और जिंदगी गुजारने के सिलसिले को बयान किया है कि ऐसा ऐसा करने वाले लोग कामयाब हैं। आप पहला ही पारा खोल लीजिए, दूसरी सूरत सूरह बकरा है, उसकी 3, 4, 5 इन तीन आयतों को आप पढ़ लीजिए, वहां कामयाबी हासिल करने वालों के बारे में बयान कर दिया गया है। अल्लज़ीन युमिनून बिल गैब व युकीमून अस्सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون। ये तीन आयतें हैं, इनमें कामयाब लोगों के बारे में बयान कर दिया गया है। शुरू ही में कुरान मजीद जब आदमी पढ़ना शुरू करता है, सूरह फातिहा के बाद सूरह बकरा अलिफ लाम मीम शुरू करता है, तो उसके बाद यही आयतें आती हैं जिनमें कहा गया है कि जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं, गैब पर ईमान लाना, अल्लाह ने बताया जन्नत है, अल्लाह ने बताया जहन्नम है, अल्लाह ने बताया फरिश्ते हैं, हमने इन चीज़ों को नहीं देखा लेकिन ईमान लाए, आमंतु बिल्लाह व मलाइकति व कुतुबी व रुसुली व यौमिल आखिर, कयामत को हमने नहीं देखा लेकिन ईमान रखते हैं, तो ईमान बिल गैब जरूरी है, और देखने के बाद ईमान लाना वो काबिल कबूल नहीं है। अल्लाह के अज़ाब को देख ले कोई आदमी
अल्लाह उसकी आंखों से अजाब को दिखा दे और फिर कहे मैं ईमान लाता हूं, मैं बड़ी भूल में था, तो वो ईमान काबिल कबूल नहीं है। फिरौन ने यही तो किया था। फिरौन जो सबसे बड़ा सरकश था, रब होने का दावा करता था, अना रब्बुकुम अल आला, जब अल्लाह ने उसे गर्क किया और उसने अपनी आंखों से अजाब देख लिया, हत्ता इज़ा अदरकहु अल गर्क قال آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين। जब वो गर्क होने लगा, पानी में ऊपर नीचे होने लगा, तब वो कहता कि मैं ईमान लाता हूं जिस तरह बनी इसराइल ईमान लाए हैं, वो आना मिनल मुस्लिमीन, और मैं मुसलमानों में से हूं, फरमा बरदारों में से हूं। अल्लाह ने फरमाया आल आना वक़द असैत क़ब्लु व कुंत मिनल मुफ्सिदीन, अब तुम्हारा ईमान लाना काबिले कबूल नहीं है। अब तक तो तू नाफरमानी कर रहा था, जमीन में फसाद मचाए हुए था, अब देख लिया है आंखों से, तो अब मोहलत नहीं है। अल्लाह ने कुरान मजीद में एक जगह फरमाया रब्बना अब सरना व समेना फरजना नामल सालिहा इन्ना मोकिनून। अल्लाह अकबर। ए रब, ए परवरदिगार, हमने देख लिया, हमने सुन भी लिया, हमें वापस भेज दे कि हमने एक अमाल अंजाम दे। जब अजाब सामने आएगा, जहन्नम सामने आएगी और जहन्नम की हौलनाकियां सामने आएंगी, तो नाफरमान क्या कहेगा? रब्बना अबसरना व समिअना, ए हमारे रब, हमने देख लिया, हमने सुन लिया, फरजना, हमें वापस कर दे, नामल सालिहा, ताकि हम आमाल सालिहा अंजाम दे ले। लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया? कामयाब वो लोग हैं जिन्होंने अजाब नहीं देखा, जन्नत और जहन्नम नहीं देखी, लेकिन ईमान ले आए, उस पर यकीन कर लिया कि हाँ, अल्लाह जजा भी देगा, सजा भी देगा, जन्नत भी है, जहन्नम भी है, आखरत भी है, हिसाब व किताब भी है। अल्लज़ीन युमिनून बिलगैब व युकीमून अस्सला, कामयाब होने वाले लोग वो हैं जो नमाज पढ़ते हैं, वो मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो कुछ हमने उन्हें दिया है उसमें से खर्च करते हैं, व बिल आखिरति हुम यूकिनून, और आखिरत पर ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं। वल्लज़ीन युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैक व मा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूकिनून, और वो ईमान लाते हैं जो कुछ हमने आपकी तरफ नाजिल किया है उस पर, और जो आपसे पहलों पर नाजिल किया गया था उस पर ईमान लाते हैं, और क़यामत के दिन पर ईमान लाते हैं। उलाइक अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइक हुमुल मुफ्लिहून, यही हैं वो लोग जिन्हें उनके रब की तरफ से हिदायत मिलेगी, हिदायत पर होंगे, और यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक और मुकाम पर फरमाया, बड़ी अहम आयत है, قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए पाक और नापाक बराबर नहीं है। قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ, खबीस और तय्यब, पाक और नजीस, ये बराबर नहीं है। वलव आजब का कसरतुल खबीस, चाहे तुम लोगों को
बुराई, नापाकी, उसकी कसरत हैरत और ताज्जुब में ही क्यों ना डाल दे। आज आदमी सोचता है ना कि फलां काम इतने सारे लोग कर रहे हैं, ये कैसे गलत हो सकता है। फलां जगह बड़ी भीड़ है, जिसे देखो वो दौड़ रहा है उस तरफ, जमने गफीर है, वहां भागे जा रहे हैं लोग, लाखों करोड़ों इंसान जमा है। आदमी को हैरत होती है, ताज्जुब होता है, वलव आजब का कसरतुल खबीस, काम गलत हो रहा है लेकिन मजमा है, भीड़ है, मस्जिद में चंद गिनती के लोग हैं, और जहां फहाशी और बुराई हो रही है उन अड्डों पर भीड़ लगी हुई है लोग। आदमी सोचता है कि यहां चंद लोग हैं और वहां भीड़ है, कौन सी चीज सही है, क्या सही हो सकता है। जहां ज्यादा लोग हैं वो सही है, या जहां थोड़े से लोग हैं वो सही है। इसी तरह आप देख लें, कुछ लोग कहते हैं कि साहब ये थोड़े से लोग हैं और ये इतने सारे लोग हैं, ये इतने सारे लोग कैसे गलत हो सकते हैं। ये भी एक नजरिया है। सही और गलत को परखने के लिए, हक और बातिल में तमीज करने के लिए, हिदायत और गुमराही को जानने के लिए यह भी एक पैमाना लोगों ने बना लिया कि जहां भीड़ होगी, जहां बहुत सारे लोग होंगे वो सही, और जहां थोड़े से लोग होंगे गलत। लेकिन अल्लाह ताला ने इस पैमाने को, इस मेयार को तोड़ दिया, इससे बड़ी कारी जरब लगाई है, चोट लगाई है, और इसे पाश-पाश कर दिया है कि नहीं, एक आदमी भी दुनिया में अल्लाह का नाम लेने वाला अगर मौजूद है और सारी दुनिया शिर्क में मुब्तला है तो वो अकेला ही हक पर है, सारी दुनिया बातिल पर है, खबासत पर है, नजासत पर है। इन्ना इब्राहीम कान उम्मतन कानितन लिल्लाह, अकेले इब्राहीम को अल्लाह ने उम्मत कहा, अकेले इब्राहीम तो अल्लाह ने फरमाया वलव अअजबक कसरतुल खबीथ फत्तकुल्लाह या उलिल अलबाब लअल्लकुम तुफ्लिहून। ये बुराई की कसरत तुम्हें ताज्जुब में क्यों ना डाल दे। ए अकलमंदो, डरो अल्लाह से, अकल वालो अल्लाह से डरो, और अल्लाह से डरोगे, उसका तकवा इख्तियार करोगे, और इस भीड़ को हक बजानिब नहीं समझोगे जो नजासत की तरफ जा रही है, जो बुराई की तरफ जा रही है, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो सको। तो कामयाब लोगों की एक सिफत यह भी है कि वो किसी भीड़ से हैरत में नहीं पड़ते, किसी भीड़ से मुतासिर नहीं होते हैं, बुराई की कसरत का असर अपने दिल पर कबूल नहीं करते हैं, उसे ज़हनो दिमाग में जगह नहीं देते हैं। फत्तकुल्लाह या उलिल अलबाब लअल्लकुम तुफ्लिहून, अल्लाह के अकलमंद बंदो, डरो अल्लाह से ताकि तुम कामयाब हो सको। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया वल वज़्नु यौमइज़िन अल-हक़ फमन सक़लत मवाज़ीनुह फ़उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और उस रोज वजन का होना हक है, क़यामत के दिन तराजू कायम होगी, आमाल का वजन होगा, तो जिसका पल्ला झुकता हुआ होगा, भारी होगा, यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। नेकियां गालिब आ जाएंगी बुराइयों पर, तो वही लोग कामयाब होने वाले हैं। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में एक और मकाम पर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए ईमान वालो, रुकू और सुजूद करते रहो और अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहो,
रुकू सुजूद और अल्लाह की इबादत से गाफिल मत होना, बल्कि रुकू सुजूद की कसरत और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहो। वफ़अलुल खैर, नेक काम करते रहो, भलाई के काम अंजाम देते रहो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो सको। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक और मुकाम पर फरमाया, इन्नमा कान कौलल मुमिनीन इदा दुउ इलल्लाहि व रसूलिह लियहकुमा बैनहुम अन यकूलू समिअना व अताअना व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। ईमान वालों का जिक्र किया गया इस आयत में, और ईमानदारों की एक बड़ी बुनियादी निशानी बयान की गई है कि कौन लोग कामयाब हैं और कौन लोग ईमान वाले हैं। फरमाया, ईमान वाले तो वो लोग हैं, उनका कौल तो ये है कि जब उनके सामने कोई फैसला रख दिया जाता है कि ये अल्लाह का फैसला है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है, इन्नमा कान कौलुल मुमिनीन इदा दुउ इलल्लाहि व रसूलिह लियहकुम बैनहुम, अल्लाह और उसके रसूल के फैसले की तरफ उन्हें बुलाया जाता है, तो मोमिन का कौल क्या होता है? समिअना व अताना, समिअना व अताना, हमने सुना और मान लिया। मोमिन एक पल का भी इंतजार नहीं करता है अल्लाह उसके रसूल के फैसले को सुनने के बाद, वो कहता हमने सुना और मान लिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वउलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। तो कामयाबी किनके लिए है? अल्लाह रसूल का फैसला सुनने के बाद उस पर अमल करना, उसे कबूल करना, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। वो तावीलें नहीं करता, वो इस बात का इंतज़ार नहीं करता है कि फ़ला का फतवा भी पूछ लूँ, फ़ला की राय भी मालूम कर लूँ, फ़ला ने क्या कहा। नहीं, अल्लाह की बात आ गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ गई सर आँखों पर, इसे मानना ही है, कबूल ही करना है। ये मोमिन की सिफत है और ये कामयाब लोगों की अलामत है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ला यस्तवी अस्हाबुन नारी व अस्हाबुल जन्ना अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइजून। अल्लाहु अकबर। जन्नत में जाने वाले और जहन्नम में जाने वाले बराबर नहीं हैं, जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं हैं। हकीकत में कामयाब वही लोग हैं जो जन्नत में जाने वाले हैं। अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइजून, कामयाबी उन्हीं के लिए है जो जन्नत में जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया, इन्नल लदीना आमनु व अमिलुस सालिहात लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार ज़ालिकल फौजुल कबीर। वो लोग जो ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं, कुरान और हदीस के मुताबिक अमल करते हैं, उनके लिए जन्नत है, जिसके नीचे, जिन जन्नतों के नीचे नहरें बहती होंगी, तुमने दाखिल किए जाएंगे। ज़ालिका हुवल फौज़ुल कबीर, यही तो बड़ी कामयाबी है। हकीकी और बड़ी कामयाबी यही है कि आखरत कामयाब हो जाए, जन्नत में दाखिला हो जाए। अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन युति अल्लाह व रसूला फ़कद फाजा फौजन अजीमा, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, अल्लाह उसके रसूल का कहना माना, अल्लाह उसके रसूल के कहने के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी, फ़कद फाज़ा फौज़न अज़ीमा, बिलाशुबा ये बड़ी कामयाबी है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़त्तक़ुल्लाह मस्तता'तुम वस्मऊ व अतीऊ व अन्फ़िकू खैरन लिअन्फुसिकुम व मन यूक़ शुह्ह नफ़्सिही फ़ऊलाइका हुमुल मुफ़्लिहून।
और जहां तक तुमसे हो सके अल्लाह से डरते रहो, जहां तक तुम्हारी ताकत है, कुव्वत है, अल्लाह से डरते रहो और सुनते रहो और मानते रहो। अल्लाह उसके रसूल की सुनो और मानो, सुनते रहो और मानते रहो। ये नहीं कि सुना एक कान से दूसरे से निकाल दिया और अमल करने के लिए उज्र तलाश किए जा रहे हैं, मुख्तलिफ तरह के उज्र तलाश किए जा रहे हैं। ऐसा नहीं, बल्कि वस्मऊ अतीउ, सुनो और मानो, वानफिकू, और अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते रहो, खैरात करते रहो, सदका करते रहो, जो तुम्हारे लिए बेहतर है। और जो शख्स अपने नफ्स की तंगी, हिर्स और कंजूसी से बचा रहा, यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। कंजूसी, बुख्ल, ये कामयाब लोगों की अलामत नहीं है। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले, ये कामयाब होने वालों की अलामत है। तो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते रहो, उससे अपने दिल में कोई तंगी महसूस न करो, कंजूसी इख्तियार मत करो। मुट्ठी बंद करके नहीं, बल्कि कुशादगी होनी चाहिए। ये सारी खूबियां उन लोगों के लिए हैं जो कामयाब होने वाले लोग हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत सारे मकामात पर कामयाब लोगों का जिक्र किया है। आप जुमे की नमाज पढ़ने आए हैं, नमाज से फारिग होकर अपने काम में लगेंगे। अल्लाह ने फरमाया, फ़ैज़ा क़ुदियति सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ध वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। जब नमाज से फारिग हो जाओ, फ़ंतशिरू फ़िल अर्ध, फैल जाओ जमीन में, यानी अपने अपने कारोबार में लग जाओ। वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, और अल्लाह का फजल तलाश करो, हलाल रोजी की तलाश में रहो। वज़्कुरुल्लाह कसीरा, और रोटी रोजी कमाते हुए भी अल्लाह को याद रखो, और थोड़ा मोड़ा नहीं, कसरत के साथ अल्लाह को याद करो। तिजारत करते हुए, ग्राहक से बात करते हुए, मैं कैसे जिक्र कर सकता हूं, अल्लाह को कैसे याद करूं? उसका तरीका है सच बोलना, उसका तरीका है ईमानदारी से कारोबार करना, उसका तरीका है धोखा न देना। ये है जिक्रुल्लाह, ये भी अल्लाह को याद करने का तरीका है। तो वज़्कुरुल्लाह कसीरा, कसरत के साथ अल्लाह को याद रखो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो सको। तो मेरे भाइयों, कुरान मजीद में, अहादीस में कामयाबी हासिल करने के लिए नुस्खे बयान किए गए हैं, तरीक़े बयान किए गए हैं। कौन सी कामयाबी? आखरत की कामयाबी। और हमें सिखाया गया है कि हम अल्लाह की जनाब में दुआ करें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। ये दुनिया व आखरत की कामयाबी के लिए दुआ है। तो खाली दुनिया की कामयाबी की कोशिश ना हो, दुनिया की कामयाबी के साथ आखरत में कामयाबी मिले, इसके लिए हम कोशिश करें। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूह इन्नहू काना